قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من تعادم في نفسه واختال في مشيته لقي الله وهو عليه غضبان. احباب گرامی, آپ جانتے ہیں ہم حدیث کی معروف کتاب بلوغ المرام, اس کا ایک چیپٹر ہے کتاب الجامع کے نام سے, جس میں اسلامی ادب و آداب کے بارے میں, اسلامک لائف سٹائل کے بارے میں, اسلامی طرز معاشرت کے بارے میں سکھایا گیا ہے کہ جب انسان اس دنیا میں اپنے شب و روز لیل و نہار بتا رہا ہو تو اس کا لائف سٹائل کیسا ہونا چاہیے. تو اس میں یہ بتایا گیا ہے جو اخلاقی برائیاں ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے, ایک مسلمان کو ان برائیوں سے بالکل پاک صاف اور منزہ ہونا چاہیے. تو آج کی حدیث میں جس برائی کا ذکر ہے اس برائی کی نحوست کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی جو سب سے پہلے نافرمانی کی گئی وہ اسی گناہ کی وجہ سے, اسی اخلاقی رذالت کی وجہ سے کی گئی, اور وہ ہے تکبر. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, کہ جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو, سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, ابا وَاسْتَكْبَرَ, اس نے تکبر کرتے ہوئے انکار کر دیا, وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, وہ کافروں میں سے تھا. اور ایسے ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس نے کہا قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِّنْهُ خَلَقْتَنِي مِن نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِن تِين, اے میرے مالک میں آدم سے بہتر ہوں, تو نے اسے مٹی سے پیدا کیا مجھے آگ سے پیدا کیا. تو سب سے پہلا گناہ جو ہوا, جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوئی, وہ تکبر ہے, اور جس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من تعادم فی نفسی, جس انسان نے اپنے آپ کو بڑا جانا, اپنے اندر تکبر پیدا کر لیا, یا جو انسان تکبر کا شکار ہو گیا, واختال فی مشیتہ, اور اکڑ کر چلنے لگا, لوگوں کو چھوٹا سمجھنے لگا, لوگوں کو حقیر گرداننے لگا, لقی اللہ وہو علیہ غضبان, قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں جب اسے پیش کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوں گے. جس انسان سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں اس سے بڑا بد قسمت اور بد بخت کون ہو سکتا. اسی طرح حدیث میں آتا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بینما رجل یمشی فی حلۃ تعجبہ, کہ ایک انسان نے بڑا اچھا سوٹ زیب تن کیا ہوا تھا, مرجل جمعتہ, کنگھی وغیرہ بھی اچھے طرح سے کی تھی, شیمپو کے ساتھ اس نے شاور لیا تھا, مہنگے صابن کے ساتھ وہ نہاتا ہے, تکبر کرتا تھا, کپڑے پہننا, اچھا بن کے رہنا یہ کوئی برائی نہیں, لیکن اچھا بننے کی خاطر اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو حقیر سمجھیں, لوگوں کو چھوٹا سمجھیں, یہ بہت بڑا گناہ ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ انسان یہ کام کرتا تھا اذ خسف اللہ بہ الارض, اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دنسا دیا, فہو یتجلجل فیہا الی یوم القیامہ, قیامت کے قائم ہونے تک وہ زمین میں دنستا رہے گا. تو لوگوں کو حقیر سمجھنا, لوگوں کو چھوٹا سمجھنا, یا انہیں اہمیت نہ دینا, یا انہیں معمولی سمجھنا بہت بڑا گناہ ہے. تکبر کی ایک سب سے خطرناک قسم یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کے احکامات کو پسے پشت ڈال دے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو اہمیت نہ دے,
सुबह शाम उसके सामने दीन के अहकाम आते हों, वो उन पर अमल पैरा ना हो। मिसाल के तौर पर शलवार या अपनी पेंट को या अपने कपड़ों को टखने से नीचे रखना बहुत बड़ा गुनाह है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मा असफल मिनल काबैन मिनल इजारी फहुवा फिन्नार, कि जो कपड़ा, जो शलवार या जो पेंट टखनों से नीचे है वो जहन्नम में है। तो ऐसे ही हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बैनमा रजुलुन यम्शी यजुरु इजारहु मिनल खुयला इज खसफ अल्लाह बिहिल अर्द, कि एक इंसान अपनी शलवार को, पेंट को, अपनी धोती को टखनों से नीचे करके तकब्बुर करते हुए अल्लाह ताला के अहकामात को ठुकराते हुए नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात को पसे पुष्ट डालते हुए चल रहा था, अल्लाह ताला ने उसे ज़मीन में तनसा दिया। और फहुवा यतजलजलु फिल अर्द इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक वो ज़मीन के अंदर तनसता ही जाएगा। ऐसे ही नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तकब्बुर इतना बड़ा गुनाह है, इतना बड़ा गुनाह है कि 100 में से अगर 1% भी हमारे दिल में ये तकब्बुर आ गया तो हो सकता है यही जन्नत में जाने से रुकावट बन जाए। नबी अलैहिस्सलाम के प्यारे सहाबी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद फरमाते हैं कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नता मन कान फी कल्बिही मिथ्क़ालु दर्रतिन मिन किबरिन, लोगो वो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा जिसके दिल में एक ज़र्रा बराबर भी तकब्बुर हुआ। जब सहाबा इकराम ने यह हदीस सुनी वो चौंक गए, उनके रोंगटे खड़े हो गए, परेशान हो गए कि इंसान तो बहुत कमज़ोर है, कहीं ना कहीं उसके दिल में बड़ापन, ये तकब्बुर, कोई इस तैसी चीज़ आ जाती है। तो एक आदमी ने कहा नबी अलैहिस्सलाम से, इन्नर रजुल युहिब्बु अन यकूना थौबुहु हसनन, अल्लाह के नबी, इंसान पसंद करता है उसका लिबास अच्छा हो, खूबसूरत हो, व अन यकूना नअलुहु हसनतन, उसका जूता किसी अच्छे ब्रांड का हो। क्या ये चीज़ भी ईमान के मुनाफी है? क्या ये चीज़ भी तकब्बुर में शामिल हो जाती है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नल्लाह जमीलुन व युहिब्बुल जमाल, कि अल्लाह ताला खुद खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है। और साथ ही फरमाया, अल किब्रु बतरुल हक, तकब्बुर क्या है? हक को ठुकरा देना है। व गमतुन नास, और लोगों को हकीर समझना है। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छा जूता पहनना, अच्छे घर में रहना, अच्छी सवारी का इंतखाब करना, ये तकब्बुर के मुनाफी चीज़ें नहीं हैं। हाँ, अगर इन चीज़ों की वजह से आप दूसरे लोगों को हकीर समझें, दूसरे लोगों को छोटा समझें, उन्हें मामूली कीड़े मकोड़े समझें, ये तकब्बुर है, ये गलत है। जो इंसान ये करेगा उसका ठिकाना जहन्नम बन जाएगा। और साथ ही ये बात भी जहन में रहनी चाहिए, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा इन्नल्लाह जमीलुन, अल्लाह जमील है। ये नहीं कहा इन्नल्लाह हसीनुन, कि अल्लाह हसीन है। जमील में और हसीन में, जमाल में और हुस्न में एक बड़ा ही दकीक फ़र्क है, वो ये है, जमाल होता है इंसान के अफ़ाल और अकवाल में, इंसान के किरदार में, इंसान के चाल चलन में, वज़ाकता में, और हुस्न होता है शक्ल व सूरत में। अगर किसी इंसान की शक्ल व सूरत तो अच्छी हो लेकिन वज़ाकता, चाल चलन, अक़वाल व अफ़ाल, दिन रात, करैक्टर, किरदार बुरा हो तो ऐसे इंसान का कोई फ़ायदा नहीं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नल्लाह जमीलुन, तो इंसान को जमील बनना चाहिए, जमाल हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। हसीन तो अल्लाह ताला ने बना दिया, वाला कद खलकनल इंसान फी अहसन तकवीम, अल्लाह ताला कहते हैं हमने इंसान को खूबसूरत पैदा किया। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, तकब्बुर की वजह से अल्लाह ताला की आयात को, नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस को जुटला देते हैं। ये बहुत बड़ी बदबख्ती है, ये बहुत बड़ी बदबख्ती है। सहाबी फरमाते हैं, रान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजुलन याकुलु बिशिमाले, कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक आदमी को देखा वो अपने बाएं हाथ से खा रहा था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया,
कुल बियमीनिक, ए भाई दाएं हाथ से खाओ। तो उसने तकब्बुर करते हुए कहा ला अस्तति, मैं ये काम नहीं करूँगा, मैं दाएं हाथ से नहीं बाएं से ही खाऊंगा। तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा लस्तता, तो फिर तुम कभी भी ताकत नहीं रख सकोगे दाएं हाथ से खाने की। फशुल्लत यमीनुर रजुल, तो उसका दाया हाथ शल हो गया तकब्बुर की वजह से। अल्लाह रब्बुल आलमीन के भेजे हुए नबी की तालीम को पसे पुश्त डाला, आप अलैहिस्सलाम के सामने तकब्बुर किया, तो अल्लाह ताला ने बतौर सजा उसके हाथ को शल कर दिया। तो इसलिए जब हमारे सामने कुरान और सुन्नत की तालीमात आए, हमें सर तस्लीम खम कर देना चाहिए। अपने नौकरों को, अपने जो घर में छोटे लोग हैं या कोई भी ऐसा जो मामूली लोग हैं, उनको हकीर समझना या उनको अपने साथ बिठाकर ना खिलाना, अपनी बेइज्जती महसूस करना। कुछ लोग क्या होते हैं, घर में नौकर है, कोई खादम है, खादिमा है, उसको अपने साथ बिठाकर खिलाने में अपनी तोहीन समझते हैं। ऐसा बिल्कुल गलत है, वो भी इंसान है, उसे इज्जत नफ्स दें, उसकी इज्जत और तकरीम करें। हो सकता है अल्लाह ताला के हाँ वो आपसे ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ हो। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, तो कहने का मकसद ये है तकब्बुर ये पहला गुनाह है जिसके साथ अल्लाह ताला की नाफरमानी की गई, और शैतान ने ये गुनाह किया था। इसी वजह से अहले इल्म ने कहा है जो लोग मुतकब्बिर हैं या जो तकब्बुर करते हैं, शैतान उनका इमाम है, क्योंकि शैतान ने सबसे पहला यह गुनाह किया तकब्बुर करते हुए। तो शैतान जो है इमामुल मुतकब्बिरीन है, बल्कि जो तकब्बुर करने वाले हैं उनको जहन्नम के अंदर जहन्नम का ईंधन बना दिया जाएगा। सिर्फ जहन्नम में फेंका नहीं जाएगा, बल्कि उनको जहन्नम का ईंधन बना दिया जाएगा। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, जन्नत और जहन्नम का आपस में मुकालमा हुआ, कन्वर्जेशन हुई, जन्नत ने कुछ जहन्नम से बातें की, जहन्नम ने कुछ जन्नत से बातें की। उनमें एक बार जो जहन्नम ने जन्नत से की, उसने कहा उथिरतु बिल मुतकब्बिरीन वल मुतजब्बिरीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझ जहन्नम को पैदा किया है मुतकब्बिरीन और जब्बारीन किस्म के लोगों के लिए, मेरे अंदर उनको डाला जाएगा, उनको सजा दी जाएगी। तो हम सबको चाहिए इस बीमारी से, इस कबीरा गुनाह से बचें, अपने दिल के अंदर आजजी, तकवा, परहेजगारी पैदा करनी चाहिए ताकि हम इस गुनाह से बच सकें। दुआ है जो गुन सुना सुनाया अल्लाह ताला इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।